हेलो एवरीवन, दिस इज रमन। टुडे आई एम हियर विद द एक्सरसाइज 5.1। सो लेट अस स्टार्ट एक्सरसाइज 5.1। इन अ गिवन सम लिस्ट ऑफ शॉपर्स हैज बीन गिवन हु हैव विजिटेड अ डिपार्टमेंटल स्टोर इन द फर्स्ट आवर ऑफ द मॉर्निंग। देयर डब्ल्यू रिप्रेजेंट्स वुमेन, जी रिप्रेजेंट्स गर्ल, बी रिप्रेजेंट्स बॉय एंड एम रिप्रेजेंट्स मैन। सो द क्वेश्चन इज टू मेक अ फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल विद द हेल्प ऑफ गिवन डाटा इंक्लूडिंग टैली मार्क्स। एंड द सेकेंड पार्ट इज we have to make a bar graph of the given data. So let us start the sum. Firstly, we will make frequency distribution table. So you have to check how many entries are here: W, G, B, and M. Four type of entries are here. So let us write W, M, B, and G. So अभी आप क्या करेंगे, वन बाय वन सभी एंट्रीज की फ्रीक्वेंसी चेक करेंगे। सो लेट अस स्टार्ट विद डब्ल्यू। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, and 28. So, what is frequency of W here? 28. Similarly, you can easily find frequency of M, which is 15 here, and frequency of B, which is 5 here, and frequency of G, which is 12 here. So, this is frequency distribution table, but we have to make tally marks also. So, let us do tally marks. For 28, we will make 5 times, 10, 15, 20, 25, 1, 2, 3, 28, 5, 10, 15, 5, 1, 5, 10, 2, 12. So, this is frequency distribution table of the given data. Now, let us draw the bar graph of this data. So, drawing a bar graph, we have to take x-axis and y-axis. Along y-axis, we will take frequency. Five, 10, 15, 20, 25, 30. Along x-axis, we will take shoppers. W, M, B, and G. As we have discussed in the previous video that for the bar graph we need one box empty. So अभी W की frequency क्या है, 28. So W के ऊपर आप rectangle बनाओगे कितनी length की, 28 length की. Frequency of M is 15. So for M we will make our rectangle of length 15. Frequency of B is 5, so for B we will make a rectangle of length 5, and for G we will make a rectangle of length 12. So it is frequency. So this one is chauffeur. So this is the bar graph of course. Now let us do sum number 3 of exercise 5.1. In this sum, the weekly wages of 30 workers has been given. आपको 30 workers की wages दे रखी है और कहा गया है कि make a frequency distribution table. And ये भी बोला गया कि जो frequency distribution table होनी चाहिए वो grouped होनी चाहिए with class 800 to 810, 800 to 820. मतलब आपने ऐसी class लेनी है जिनकी width क्या हो, 10 हो. So
यहाँ पे मैंने जो टेबल बनाई है ये फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल है इस सम के लिए, लेकिन ये बनेगी कैसे, लेट अस सी। 800 to 810 इस इंटरवल के अंदर वो वैल्यूज आएंगी जो 800 के बराबर जो बड़ी हो और 810 से लेस हो। तो लेट अस चेक हाउ मेनी वैल्यूज आर हियर, 1, 2, 3, सो आई हैव रिटन 3 हियर। यहाँ पे इन 810 to 820 इसमें वो वैल्यूज आएंगी जो 810 के बराबर या बड़ी हो और 820 से लेस हो। 1, 2, सो आई हैव रिटन हियर 2। इन द सेम वे यू कैन कंप्लीट दिस टेबल। सो दिस इज फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। सो लेट अस मेक टैली मार्क्स नाउ। For 3, we will use 3 bars. For 2, we will use 2 bars. For 1, we will use 1 bar. For 9, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. In this way, you can complete sum number 4. इस सम में आपने जो सम नंबर 3 में टेबल बनाई थी उसी टेबल की हेल्प से हिस्टोग्राम बनाना है एंड देन इन क्वेश्चंस के आंसर्स देने हैं। सो लेट अस स्टार्ट। फर्स्टली हम एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस ड्रॉ करेंगे। Along y-axis we will take frequency and along x-axis we will take classes. जैसे कि यहाँ पे ये point है जो x-axis और y-axis का meeting point, common point, ये क्या होता है, origin। यहाँ पे जो coordinate होते हैं वो 0-0 होते हैं, बट हमें कहाँ से start करना है, 800 से। तो हम यहाँ से start ना करके इधर यहाँ से start करेंगे 800, it will be 0। Next 800, 810, 820, 840, 850, 860, 870, 880, 890 and 900। We will take frequency along y-axis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9। वन मोर थिंग, जैसे कि हम यहां देख रहे हैं कि यहां पे 800 to 810 यहां गैप कितना है 10 का, यहां 800 to 10, 820 व्हाट इज डिफरेंस 10। बट यहां अगर हम फर्स्ट बॉक्स में देखें 0 to 800 डिफरेंस इज 800। सो यहां पे जब भी इस तरह की सिचुएशन आए तो आपको क्या करना है, किंक यूज करनी। किंक जिग-जैग लाइन। ये लॉइट लाइन कब यूज करते हैं हम, जब हमारे पास क्या हो, यहाँ पे जो डिफरेंस है फर्स्ट टू में जो डिफरेंस आ रहा है वो अलग होगा। मतलब जैसे यहाँ पे 0 to 800 क्या डिफरेंस बन रहा है 800, और 800 to 810 में क्या डिफरेंस बन रहा था 10। सो ये डिफरेंस सेम नहीं है, तो हम यहाँ शुरुआत में क्या यूज करेंगे, जेड लाइन। नाउ फॉर क्लास इंटरवल 800 to 810, तो यहाँ पे अब जैक्ड लाइन पे हम रेक्टेंगल नहीं बनाएंगे, अगर तो यहाँ जैक्ड लाइन ना होती तो हम रेक्टेंगल बनाते। अभी हम रेक्टेंगल कहाँ पे बनाएंगे, 800 से 810 के ऊपर। 800 से 810 पे फ्रीक्वेंसी क्या है 3, तो आपको यहाँ एक रेक्टेंगल बनानी कितने साइज की, 3 साइज की। नेक्स्ट फॉर 810 to 820 जो आपने रेक्टेंगल बनानी उसका साइज क्या होगा, 2। 810 to 820 के लिए जो रेक्टेंगल बनाएंगे आपने उसका साइज क्या है, 2। फॉर 820 to 830 साइज इज 1। 830 to 840, 9। 840 to 50, 5, 850 to 60, 1। In this way you can complete the histogram. 872
If it is 70 to 80, 1. 880 to 90, 1. 4890 to 900, 4. Which group has maximum number of workers? किस ग्रुप में सबसे ज्यादा वर्कर्स है? मैक्सिमम मीन सबसे ज्यादा. विच ग्रुप हैज मैक्सिमम वर्कर्स? जिसकी रेक्टेंगल सबसे बड़ी है. कौन सा ग्रुप है ये? 830 टू 840. फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या मिलेगा आपको? 830 टू 840. नेक्स्ट वन, हाउ मेनी वर्कर्स अर्न रुपीज 850 एंड मोर? ऐसे कितने वर्कर्स हैं जो अर्न कर रहे हैं 850 या उससे ज्यादा? 850. This one is for 850 और ये सारे 850 से ज्यादा ना, 850, 860, 870, तो आप ये सारे काउंट करेंगे. 850 से 860 तक कब कितने हैं? 2. 860 से 870, 4. और 870 टू 880, 1. 880 टू 890, 1. 890 टू 900, 5. आप इन सभी को क्या करेंगे? सम ऑफ means 2 plus 4 plus 1 plus 1 plus 5. This will be your answer. हाउ मेनी वर्कर्स अर्न लेस देन रुपीज 850? ऐसे कितने वर्कर्स हैं जो 850 से लेस अर्न कर रहे हैं? तो ऐसे कितने वर्कर्स हैं? टोटल वर्कर्स कितने थे आपके पास? 5, 6, 15, 20, 21, 24, 28 and 30. टोटल वर्कर्स 30 थे. जो वर्कर्स 850 या 850 से ज्यादा अर्न कर रहे हैं उनको 30 में से आप माइनस कर देंगे. यहाँ पे जो आपका पास आंसर है, जो हाउ मेनी वर्कर्स अर्न रुपीज 850 एंड मोर, कितने वर्कर्स ऐसे हैं जो 850 जो उससे ज्यादा अर्न कर रहे हैं, कितने हैं? 2, 4, 6, 7, 8, 5, 13. तो नेक्स्ट आंसर होगा आपका 30 माइनस 13, दैट इज 17. लास्ट क्वेश्चन वॉज हाउ मेनी वर्कर्स अर्न लेस देन रुपीज 850? कितने वर्कर्स हैं जो 850 से लेस अर्न कर रहे हैं? इसमें आप टोटल वर्कर्स में से वो वर्कर्स माइनस कर दोगे जो 850 से ज्यादा या 850 के बराबर कमा रहे हैं.